सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास आईफोन है और आईफोन का जो स्पीकर है उसमें आपकी कम वॉल्यूम आती है, कम वॉइस आती है, ठीक है। या तो आपका वो जो है म्यूज़िक स्पीकर हो सकता है, या फिर आप जो कॉल करते हैं कॉल स्पीकर हो सकता है, ठीक है। कोई भी हो, अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आपका जो स्पीकर है वो फिक्स हो जाएगा। कुछ काम आपको करने होंगे। कई बार होता है कि आपकी वॉल्यूम कम होती है, किसी वजह से आपका बटन काम नहीं करता है, ठीक है। तो आपको 3 से 4 बार अपनी वॉल्यूम को अप डाउन कर लेना है ऐसे, ठीक है। उनको दबा के रखना है, वॉल्यूम अप डाउन करना है। तो जैसे ही आप 4 से 5 बार ये काम करेंगे, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, देन उसके बाद आप क्या करेंगे, आपको आना है अपने ब्लूटूथ में, और यहाँ पर अपना ब्लूटूथ जो होता है उस पर यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करना है, और उस ब्लूटूथ सेटिंग को आपको अंदर से जाकर बंद कर देना है। कई बार आपको पता नहीं चलता, आपका ब्लूटूथ ऑन होता है और आप जो है किसी भी डिवाइस से कनेक्टेड होते हैं, तो आपको नहीं पता चलता उस बारे में भी। तो आप ब्लूटूथ को एक बार चेक कर लेना। बाद आपको क्या करना है, सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद अब यहाँ पर आपको सर्च बार देखने को मिल रहा है ऊपर की तरफ, इस पर आना है और यहाँ पर लिखना है रीसेट। यहाँ पर जो भी कोई भी आपके पास आईफोन हो, छोटा हो बड़ा हो, 14 प्रो मैक्स में मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, आपके पास 11, 12, 13, 14 जो भी है, आप उसमें ऐसे ही काम करिएगा। रीसेट पर क्लिक कर लीजिएगा। ये सेटिंग आपके सामने निकल कर आ जाएगी। आपको नीचे रीसेट देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। कई बार सेटिंग्स की वजह से प्रॉब्लम आ जाती है, मे भी आपको लगता है कि आपकी सेटिंग वगैरह ख़राब हो गई है, तो उसको आप रीसेट कर लीजिएगा। रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पर अपना पासकोड डालकर आप जो है इसको रीसेट कर लीजिएगा अपनी सेटिंग को। दैन उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको जाना है बैक आने के बाद आपको किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर रहा हूँ, और यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद मेरे को लिखना है फिक्स माई स्पीकर, ये मेरे को लिखना है। और यहाँ पर आप भी लिख सकते हैं, और यहाँ पर पहली वेबसाइट आएगी, इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पर ये बटन है वाइट कलर का, इस पर आपको टैप करना है। जैसे आप इस पर टैप करेंगे, एक बीप का ऑप्शन स्टार्ट हो जाएगा। अब इस बीप से होगा क्या, इसको चलने दीजिएगा बीप को। अगर आपका मोबाइल पानी वगैरह में गिर जाता है, आपके गलती से पानी लग जाता है आपके स्पीकर्स में, तो ये वो पानी वगैरह बाहर जो है आपका आउट कर देगा, तो जिससे आपका स्पीकर अच्छे से प्रॉपर तरीके से काम करने लग जाएगा। अगर आपके स्पीकर से कम आवाज़ आती है या बिल्कुल ही नहीं आती है, तो मे बी आपका ये पानी वगैरह से ख़राब हुआ है, तो वो सॉल्व ये यहाँ से कर देगा, ठीक है। फिक्स माई स्पीकर पर आकर इस बटन पर आपको क्लिक करना है। ये जो बटन है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से एक बीप की साउंड आएगी, उसको चलने दीजिएगा थोड़े टाइम के लिए। फिर आप देखेंगे यहाँ पर आपके स्पीकर से काम करने लग जाएंगे। देन अगर फिर भी काम नहीं करते हैं, तो आप यहाँ पर जो है कॉटन वगैरह लेके आप साफ़ करके देख सकते हैं। मे बी आपके जो स्पीकर्स की करके देख सकते हैं। एंड फाइनली आप जो है सर्विस सेंटर जाकर चेक करवा लीजिएगा। बस यही कुछ सॉल्यूशंस थे, मे बी आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको इससे हेल्प मिलती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय।